एलिमेंट्स वेलनेस 8 इन 1 हेयर कंडीशनर कई लाभ प्रदान करता है, जिनमें से कुछ हैं: बालों का झड़ना कम करने में मदद करता है, बालकूप कोशिका वृद्धि को बढ़ावा देता है, बालों पर रंग जमाव में सुधार करता है, बालों पर रंग की चमक बढ़ाता है, 30 बार धोने तक, क्षतिग्रस्त बालों को पोषण और मरम्मत करता है, और निश्चित रूप से बालों को रेशमी, अधिक मुलायम और चमकदार बनाता है। वास्तविक परिवर्तन देखने के लिए हर सप्ताह उपयोग करें।